हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप फनी सॉन्ग कहां से लगा सकते हैं। और ये वीडियो खासकर उन लोगों के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है जो कि कार्टून वीडियो, कॉमेडी वीडियो बनाते हैं और उनको ये नहीं पता है कि फनी सॉन्ग कहां से लगाते हैं, अपनी वीडियो में फनी सॉन्ग कहां से लगाते हैं। तो चलिए, आज की वीडियो इसी टॉपिक पर है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और जो भी भाई हमारे चैनल पर नए हैं वो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए, अब मैं आपको बताता हूं कि आप फनी सॉन्ग कहां से ले सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में और बिना कॉपीराइट के। बिल्कुल कॉपीराइट नहीं आएगा और आप आसानी से यहां से फनी सॉन्ग ले सकते हैं। तो अब मैं आपको ले चलता हूं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और आपको बताता हूं कि आप फनी सॉन्ग कैसे ले सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम आ चुके हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और आप देख सकते हैं कि मैंने पहले ही फनी सॉन्ग को ऐड कर लिया है। आपको बता दूं कि आप फनी सॉन्ग देख सकते हैं हमारे फ़ोन में। तो आपको फनी सॉन्ग डाउनलोड करने के लिए आपको करना कुछ नहीं है, बस अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में जाना है और एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। तो चलिए, मैं आपको दिखा देता हूं कि आपको कौन सा वो एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। तो अब मैं ले चलता हूं अपने प्ले स्टोर पर। तो देखिए, हम आ चुके हैं अपने प्ले स्टोर पर और प्ले स्टोर पर आने के बाद आपको यहां पर लिखना है जेड आर जेड अर्चीवर लिखकर आपको सर्च कर देना है। जैसे ही आप जेड अर्चीवर लिखकर सर्च करोगे तो आपके सामने ये दूसरे नंबर पर एप्लीकेशन दिख रहा है, जी आपको डाउनलोड कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है। देखिए, मैंने ये पहले से ही इंस्टॉल करके रखा है। तो चलिए, मैं आपको इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। देखिए, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ और आप यहाँ देख सकते हैं कि इंस्टॉल करके डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लोगे, उसके बाद आपको करना कुछ नहीं है, वापस से अपने म्यूजिक प्लेयर में आ जाना है। म्यूजिक प्लेयर में आने के बाद आप यहाँ देख सकते हो कि उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद ऑटोमेटिक आपकी म्यूजिक प्लेयर में फनी सॉन्ग ऐड हो जाएंगे। आप यहाँ देख सकते हो कि फनी सॉन्ग ऐड हो चुके हैं हमारे मोबाइल में। और आपको मैं अब एक दो फनी सॉन्ग प्ले करके दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं।